कैसे हो आप सब। वेलकम टू माय चैनल काजल ट्यूटोरियल। सो फ्रेंड, मैं आपको ऐसा चीज़ बताने जा रही हूँ जिससे आपकी खांसी 2 दिनों में गायब हो जाएगी। और इस समय आप जानते हैं माहौल कैसा चल रहा है, सर्दी जुकाम बुखार खांसी, सबसे ज़्यादा तो खांसी की ही प्रॉब्लम हो रही है। और अदरक है, लौंग, काली मिर्च, हनी, आप देख सकते हैं गाइस, हनी है। आप जानते हैं हनी और अदरक हमारी खांसी सर्दी जुकाम के लिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल रहती है, तो मैं इस्तेमाल करने जा रही हूँ। फ्रेंड, मैं आपको पहले ही बताने जा रही हूँ, अगर आप इसको 2 दिन अच्छे से आपने यूज किया तभी आपका खांसी सही हो पाएगा। तो इसके लिए मुझे 3 चीज़ की ज़रूरत है। कसना नहीं है, छीलना है। पहले मैं इसको छील लेती हूँ, आप देख सकते हैं। इसको अच्छे से मैं छील लीजिए अच्छे से। और आप जानते हैं अदरक मेरे लिए बहुत अच्छा होता है। इसको अच्छे से आप सारे ऐसे ही आप छील लीजिएगा। फिर इसका ये कस लीजिएगा। अदरक कस से आप कसने के बाद में इसका रस निकालना है। इस तरह इसी तरह मैं सारे कर लेती हूँ। मैंने ये सारे अदरक को अच्छे से छील लिया है। और आप ये बहाइएगा मत, आप चाय में डाल दीजिएगा। काढ़ा बनता होगा तो काढ़े में डाल दीजिएगा। ये देख लीजिए, 4 अदरक है, इसको अच्छे से कस। इसमें मेहनत लगती है पर आपकी खांसी भी तो सही हो जानी है। आप इसको बना के रख लीजिए। आप 5-6 अदरक, 7-8 अदरक जितना लेना चाहते हैं पहले ही आप करके रख लीजिए। ख़राब ये नहीं होने वाला है। पर फ्रेंड, मैं ये 4 ही अदरक ले रही हूँ। अब मैं अच्छे से इसको क्लीन कर लेती हूँ। अब इसका रस निकालते हैं। छन्नी में कर लिया है, आप देख सकते हैं। प्लेट खाली हो गई है। अब इसको अच्छे से इसकी जैसे जूस निकालते नहीं है उसी तरह। खांसी आपकी चली जाएगी। अच्छे से इसका रस ये गाढ़ा नहीं हुआ है, इसको थोड़ा और गाढ़ा कर लेते हैं। गाढ़ा करने के लिए हम आधा चम्मच इस्तेमाल किए थे, आधा चम्मच और इस्तेमाल करते हैं। मतलब आप पूरा 1 चम्मच भर के इस्तेमाल करिएगा, तभी ये गाढ़ा होगा, तभी आप इसको पी पाएंगे। जब पिएंगे तब आपके गले में जाएगा, गले में जो भी खराश रहेगी वो चली जाएगी। मैंने 1 चम्मच ही इस्तेमाल किया है। आप अच्छे से इसको मिक्स करिए, जैसे मैं मिक्स कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इसका। अब इसको करने के बाद ये जो मैंने लौंग और ये काली मिर्च ली है, अब ये जो उस ऊपर का ये फूल है इसको मैं हटा देती हूँ। चार लौंग लेना है आपको। चार लौंग, 3 काली मिर्च, 4 लौंग, 3 काली मिर्च।
अब इसको मैं इसमें कूट लेती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने कितना ज़्यादा कूट लिया है अच्छे से। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आप एक प्लेट इस्तेमाल करिए। इस प्लेट में पहले आप ये है इसको इसमें डाल दीजिए, 1 चम्मच ही होगा, आप देख सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। आप ये एक प्लेट इस्तेमाल करिए। इस प्लेट में ये छन्नी ले लीजिए और ये छन्नी और ये जितना भी ये रस है आप इसको इस छन्नी में डाल दीजिए, जिससे आपको ये जितने भी काली मिर्च के जो भी छोटे छोटे टुकड़े दिख रहे हैं ये टुकड़े नहीं दिखेंगे और आपको पीने में आसान लगेगा और आपकी गले में भी ये नहीं फंसेगा। मैं अच्छे से छन्नी में डाल लेती हूँ। अच्छे से मैंने डाल दिया, इसको अच्छे से छान लेती हूँ। अब आप देख सकते हैं ये मेरा घरेलू नुस्खा तैयार हो गया है। अब आप इसको फ्रेंड 1 चम्मच रोज़ाना इस्तेमाल करिए। ये मैंने अच्छे से इसको कर लिया है। अब आप इसको फ्रेंड 2 दिन सुबह और शाम 1-1 चम्मच आप ज़रूर पीजिएगा, जिससे आपकी खांसी 2 दिनों में गायब हो जाएगी फ्रेंड। और इससे आपके जितने भी गले में जकड़न होगा ये सब भी गायब हो जाएगा। और ख़ासकर अगर आपको बच्चों को भी आ रहा है तो बच्चों का आधा चम्मच दीजिएगा और बुज़ुर्गों को आ रहा है तो बुज़ुर्गों को आप 1 चम्मच पूरा भर के पिलाइए।